आज भी माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त मौसम है हम लोगों के पास। हल्की हल्की बारिश हो रही है। और कैसे हैं? फिर अल्लाह ताला को खैर खुशूरी ठीक ठाक। हाउ आर यू गाइस डूइंग? ऑल गुड, ऑल सेट। वही माशाल्लाह मौसम से बहुत बेहतरीन और ज़बरदस्त हो। घर से निकलते ही उड़ान पिछले में भाई फिर तेज़ मर हो रहा था। फिर सरी हमने सोचा भाई घर से निकलेंगे, गाड़ी उठाएंगे, थोड़ा सा घूमेंगे, बारिश का मज़ा लेंगे, लेकिन बारिश रुक गया, मज़ा बिल्कुल ख़त्म हो गया। बहरहाल मौसम, हवा, ठंडी हवा चल रही है। वाह, ज़बरदस्त मौसम। अच्छा, किसको ये गाड़ी पसंद है यार? किसी को पसंद है बोलो, फिर ये हमारा दोस्त है बहुत पुराना, इससे आके ले लेते हैं। देखो मिस्टर बीन का गाड़ी। और कैसे हैं? हाय अल्लाह, वाह क्या मज़ा आ रहा है। दोपहर के 1:35। और सुनाए भाई, क्या हो रहा है आप लोगों के इलाकों में? देखो सड़कें, देखो पूरा बारिश का पानी से भरा हुआ है। वाह, अरे नहीं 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 नहीं, कंट्रोल कंट्रोल। जब भी रोड स्लिपरी देखो, दिल में गुदगुदी सा होता है। क्यों? व्हीलिंग के लिए भाई, व्हीलिंग के लिए। लेकिन व्हीलिंग करना बहुत बड़ा जुर्म है। ओनली ड्रिफ्ट ग्राउंड्स में। देखो कितना अच्छा अच्छा टन आता है व्हीलिंग के लिए। यार एक किसी को चाहिए स्क्रैप रेंज रोवर, बोलो। हाँ करो। अरे किधर आ गया हम लोग? मेन रोड पहुँच गए। और सुनाए कैसे हैं? ठीक है। वीडियोस को लाइक करें, थम्स अप करें, शेयर करें, सही है ना? नया नया अकाउंट खुला है, इंशाल्लाह आगे अच्छे वीडियोस और बनेंगे, सही है ना? अच्छे अच्छे कॉन्टेंट मिलेंगे, कंटेंट। ओ ये पानी भाई बारिश का। अरे 1 साल बाद, तकरीबन ऐसा 1 साल हो गया तकरीबन, लग रहा है ऐसा। बारिश नहीं हुआ यहाँ पर। हम लोग यहाँ साइड पर रहते हैं, एक साइड है जजीरा, एक उधर ही रहते हैं, तो बहुत कम होता है यहाँ पर बारिश। कितना प्यारा आवाज़ आ रहा है टायरों का, पानी में लग के छश छश ऐसा कुछ। कोई चीज़ पक रहा है। वाह, आई लाइक इट। अच्छा, ये किसको चाहिए? ये अपना कमरा था, पहले भेज दिया मैंने। करफान है, मूवेबल, कहाँ भी लेके जाओ, खड़ी करो रात को। समझ में आ गया? ओ हो, मौसम प्यारा सा माशाल्लाह। बहुत अरसों के बाद देख रहे हैं यहाँ पर बारिश। और ये मेरा गाड़ी का कॉपी है, इसका बहन है या सिस्टर है। जादू तेरी नजर, खुशबू तेरा बदन, तू हाँ कर या ना कर। वाह, अरे गाड़ी में पेट्रोल भी कम थी। ये पेट्रोल नहीं है, पेट्रोल पंप
रोड की दूसरी तरफ है, तो क्या करें? व्हाट वी डू नाउ? सिम्बा और उधर से पुलिस की गाड़ी भी है, खड़ा है पेट्रोल पंप के पास। चलो यहाँ से गली से निकलते हैं। और भाइयों बहनों, कटकूटी किधर गया बारिश? सिम्बा वेयर बारिश? रेन इज गॉन खलास। यार मेरा छोटी बच्ची इतना रो रही थी बारिश का आवाज सुन के, बोलता है मुझे बाहर ले जाओ, बाहर ले जाओ, बाहर ले जाओ, बारिश का मजा लेंगे। लेकिन खुशकिस्मती से बारिश भी रोक गया। ये भी हम लोग का इलाका है। मेरा गाड़ी का टर्बो भी काम नहीं कर रहा है। टर्बो इंस्टॉल किया लेकिन काम नहीं कर रहा है, पता नहीं क्यों। ट्यूनिंग चाहिए इसका, क्या चाहिए मालूम नहीं। कभी कभी अपना घर भी भूल जाता है। सारे घरों के बीच में सब घर एक जैसे हैं। मसला है यहाँ पर यार। ये तो बच्चे खेल रहे हैं यहाँ पर अभी। बच्चों को बहुत मजा आता है बारिश के पानी में खेलने का। छोटे छोटे बच्चे प्यारे। Simba, you like the rain? Where is rain? Where is rain, Simba? Where is the rain? Where? Oh, you want to open the sunroof? Okay. 1 minute. 1 minute. Leave it. What you did, Simba? Now. Now you can go on the roof. You want to go on the roof? No. Why? You don't like? I will go. No, Dad. No. Simba, close it, okay? Close it. Close it. Why? This truck. Oh, destroying. अरे क्या गाड़ी यार, यहाँ पर यार गाड़ियाँ ऐसे अच्छी गाड़ियाँ यार पड़ी हुई हैं। कोई केयर नहीं है गाड़ियों का यार। वल्लाह अपन का दिल चलता है ऐसे गाड़ियों को कड़ी देख के आप। अरे कम से कम नहीं चला रहे उनके ऊपर तरपाल कोई चीज़ रखो या गैरेज में डालो। ऐसा रखा हुआ है धूप में बारिश में। I will go. You want? लेते चलो देखते हैं यार। बारिश हो गया फिर ठीक, नहीं हुआ फिर अल्लाह खैर सरा।